हेलो गाइस, वेलकम बैक टू वीडियो इन चैनल गाइस। तो सिंपली गाइस आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, यदि आपकी वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है, यूट्यूब पे आप कोई मूवी देख रहे हैं या फिर अदर कुछ देख रहे हैं तो आपकी वीडियो में बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो आप इस तरीके से वॉल्यूम बढ़ाते हैं पर वॉल्यूम फुल है फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो आपका स्पीकर ख़राब नहीं है, कुछ मोबाइल में सिस्टम होता है वो छिड़ जाता है, उससे आपकी वीडियो में आवाज़ चली जाती है, ठीक है। और यदि आप इंस्टा रील्स देखते हैं, रील्स के शौकीन है तो भाई रील्स की आवाज़ नहीं आ रही है तो आज परेशान मत होइए। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी वीडियो में आवाज़ वापस कैसे ला सकते हैं, ठीक है। बट मेरा आपको एक काम करना, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो जल्दी से आओ गाइस, पहले जल्दी जाओ, वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ घंटा भी दबा देना करो। तो गाइस चलिए करते हैं वीडियो शुरू। तो सिंपली आपको क्या करना है, देखिए आप पहले सेटिंग के ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ आपको जाना है, सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ साउंड पे जाना है, ठीक है। साउंड पे आप जाएंगे, सिंपली आपको यहाँ देखिए मीडिया, रिंगटोन, अलार्म, ये तीनों आपके वॉल्यूम जो फुल होने चाहिए, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये ऑप्शन क्लियर कर देना है, आपके तीनों वॉल्यूम अप होने चाहिए, मतलब फुल होना चाहिए, ठीक है। जैसे आप नीचे आएंगे तो आप एरिया सेट पर क्लिक करना है आपको। यहाँ देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्ले साउंड वैन, इसको आपको कुछ भी छेड़ना नहीं है, ठीक है। नीचे आना है, स्क्रॉल डाउन करके तो साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। साउंड पे जैसे क्लिक करें तो आपको देखिए डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन आपको देखने में मिल जाता है, ठीक है। साउंड इफेक्ट में डॉल्बी और एटमॉस का ऑप्शन आपको यहाँ पे अनेबल कर देना है, ठीक है। अनेबल नहीं है तो है, ठीक है। प्रेजेंट में आपको यहाँ देखिए डायनेमिक वीडियो, म्यूजिक, वॉइस आपका इस तरीके से कुछ होता है, सिंपली वीडियो पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ग्राफिक इक्वलाइजर को आपको छूना नहीं है, टच नहीं करना, आपको फिर से बैक आना। आप एक बार जाके चेक कर सकते हैं कि आपकी वीडियो में आवाज़ आई है या नहीं आई है, ठीक है। चेक कर लिया, अगर नहीं आई तो गाइस मैं यहाँ बैठा हूँ ना, मैं आपको बताऊँगा। तो गाइस आखिरी जो हमारा आखिरी है, ठीक, आखिरी ट्रिक 110% काम करने वाली वीडियो को लाइक करो पहले, तब मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। वीडियो पूरी वॉच करना तभी वो आखिरी ट्रिक समझ में आ जाएगी, ठीक है। कोई बाहरी ऐप से कोई भी आप कुछ नहीं करना, सिंपली मोबाइल की सेटिंग आपको अनेबल करनी है। तो सिंपली आपको सेटिंग का ऑप्शन पर जाना है, यहाँ आपको ऐप्स पर जाना है, ठीक है। जैसे आप ऐप्स से जाएंगे तो यहाँ मेरे ऐप्स पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ आपके सामने कुछ तरीके से इंटरफेस निकल के जाता है, यहाँ पे आने के बाद तो सिंपली यहाँ पे आपको सर्च करना सिस्टम लॉन्चर। कर लिया सर्च तो उसका जितना क्लियर डाटा रहता है उसको क्लियर डाटा करता है सारा। तो वही इसको करने के बाद इससे होता क्या है कि इससे जितने भी आपके ऐप्स होते हैं वो एक बार सारे रीसेट अपने आप ही हो जाते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं आपकी होम स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से आपकी प्रोसेसिंग होने लग जाती है, ठीक है। अब देखिए मेरा देखिए सब कुछ नया हो चुका है, देखिए गाइस देख सकते हैं आप, देखिए सब कुछ सेटिंग करने को बोल रहा है, यानी जितनी ऐप्स थे मेरे सारे चेंज हो चुके हैं, ठीक है। तो इससे आपकी वीडियो की जो आवाज़ नहीं आ रही थी, साउंड प्रॉब्लम था, वो भी आपका सॉल्व हो चुका होगा गाइस, ठीक है। एक बार जाइए चेक कर लीजिए। और नहीं हुआ गाइस, पहली बात तो हो ही गया, 110% हो ही चुका होगा। जिन भाइयों का नहीं हुआ तो उनका अपडेट नहीं होगा, फ़ोन अपडेट कर लें अपना गाइस, ठीक है। और कोई समस्या नहीं है गाइस। पहली बात तो इसी सेटिंग से आपका सारे वीडियो में साउंड आ जाएगा, ठीक है। तो अगर साउंड आ गया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ घंटा भी दबा दो करो गाइस। गुरु और गाइस दोनों एक ही मेरे चेले हैं गाइस, ठीक है, दोनों के नाम है गाइस, ठीक है। तो कोई बात नहीं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना तुम लोग, ठीक है। मिलते हैं गाइस आपको अगली वीडियो, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत गाइस।